हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग गैलेक्सी A15 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन में ना साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो अगर आपके मोबाइल फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है? देखिए, सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन को ना रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है? फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उँगली से दबा के रखना है। तो आपकी स्क्रीन के सामने ना थोड़ी देर में एक पेज ओपन होगा, ये वाला। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन ऑटोमैटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमैटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है ना? अब दोस्तों, अगला काम ये करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना स्टेटस बार ये ओपन कर लेना है, ठीक है? इसमें देखिए, अगर आपका मोबाइल फ़ोन जो है ना साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है, तो मोबाइल फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। और अगर आपके मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा, तो इससे आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, ठीक है? तो ये आपको ब्लूटूथ को बंद रखना है। और अगर आपके मोबाइल फ़ोन का जो एयरप्लेन मोड होता है, एयरप्लेन मोड अगर चालू है, तो इसे भी आपको बंद रखना है। ये जो मैंने आपको 3 सेटिंग बताई ना स्टेटस बार की, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रह जाती है ना, तो इससे हमारे फ़ोन फ़ोन में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको इन तीनों सेटिंग को बंद रखना है। इन तीनों सेटिंग को आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है, ठीक है ना? अब दोस्तों, अगला काम ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको है ना अपडेट कर लेना है, अगर आपके मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो, ठीक है? अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को आपको हल्के हाथों से साफ़ करना है। होता क्या है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल-मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ़ करना है, ज़्यादा ताकत, दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं और फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ़ करना है, ठीक है? अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में आपको ना सबसे ऊपर ये सर्च आइकन का ऑप्शन शो होता है, ठीक है? सर्च आइकन पे टैप करना है या फिर यहाँ पे सर्च बार भी होता है, उसे आपको टैप करना है। आपका जो है ना ये वाला पेज आएगा, इसमें आपको सर्च बार में ये यहाँ पे ना सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड में रीसेट ऑप्शन शो हो जाएगा, रीसेट या फिर ये रीसेट ऑल सेटिंग, इनमें से कोई भी एक ऑप्शन आपको रीसेट पे टैप कर लेना है। तो आपका है ना ये वाला पेज आएगा, इसमें आपको रीसेट ऑप्शन पे टैप करना है। अब आपको इसके अगले पेज में ये इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो साउंड की प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम पहले करने हैं, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके मोबाइल फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है? देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसके कारण आपके मोबाइल फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं, ठीक है?